एक्नाइट के मरीज ए, एक और रामत यह भी दिखाता है कि इसका एक उजो बहुत ज़्यादा खून से भर जाता है और बाकी जिसम ठंडा हो जाता है मसलन इसके पांव ठंडे होंगे हाथ ठंडे होंगे लेकिन अगर इसको नमूनिया हुआ है तो उस मरूफ हिस्से में जो दाया या बाया जो भी हिस्सा हो उसमें बहुत तेज दर्द शुरू होगी और उसमें तपकन पाई जाती है एकोनाइट में तपकन कहते हैं दिल की धड़कन के साथ दर्द का बढ़ना या घटना इसी तरह इसके असाब में दर्द की लहरें दौड़ती हैं ये इलामतें एकोनाइट की हैं मगर जहनी इलामत जो लाजमन इसके साथ होनी चाहिए जिससे हकीकत में एक मरीज़ को हम एकोनाइट का मरीज़ करार दे सकते हैं वह खौफ है अगर खौफ नहीं है तो एक्ोनाइट नहीं है और इसके अचानक पन के साथ खौफ का ताल्लुक है फिर बाज़ मौसम हैं जिनमें एकोनाइट ज़्यादा तेज़ी से असर दिखाता है खुश्क सर्दी का मरीज अक्सर जो से जाहिर करता है अगर वो अचानक पन उसमें पाया जाए और खौफ हो तो एकोनाइट की चंद रोजें शुरू ही में इसको ख़त्म कर देती हैं बीमारी को लेकिन एकोनाइट का लंबी मुजमिन बीमारियों से ताल्लुक नहीं है ये चीजें उन्होंने सिर्फ किताबों में एकोनाइट का हाल पढ़कर नहीं मालूम की बल्कि प्रूविंग के जरिए मालूम की बहुत सी बातें प्रूविंग के जरिए उनको पता चला कि एकोनाइट बाज़ पागलपनों में भी बहुत मुफीद है हालांकि पहले एकोनाइट से पागलपन का कोई ताल्लुक मालूम नहीं था ऐसी रेविंग और एक मरीज़ का बेहोशी में बोलना वो भी एकोनाइट से ताल्लुक़ रखता है अगर उसमें खौफ की बातें पाई जाएं और अचानक दिमाग का बिगड़ जाना जिसका ताल्लुक़ किसी सदमे से हो सदमे या अचानक मायूसी के नतीजे में अगर दिमाग पर असर हो जाए और उसमें भी खौफ हो इंसान भागे चीज़ों से डरे तो उसमें एकोनाइट बहुत अच्छा असर दिखाती है लेकिन अगर एकोनाइट को फ़ौर ना दिया जाए और जल्द ना दिया जाए या फ़ौर से मुराद है बीमारी के इब्तायी हिस्से में तो फिर मर्ज एकोनाइट से मामूली असर तौर पर असर पजीर होगा लेकिन गहरा असर नहीं कर सकती क्योंकि इसकी प्रूविंग में यह बात दाखिल है कि या तो मरीज को ले डूबेगा एकोनाइट या छोड़ देगा तो बिल्कुल छोड़ देगा कोई बदसर वगैरह आमतौर तो पर उसका नहीं रहता लेकिन ऐसी बीमारियां जिनमें सदमे से मसन पागलपन हुआ है उसका इब्तदाई हिस्सा एकोनाइट से ताल्लुक़ रखता है मगर मतलब एकोनाइट में चूंकि मुजमिन होना यानी इसका लंबे अरस तक जारी रहना शामिल नहीं है इसलिए वहां जाकर एकोनाइट अपना असर छोड़ देगा और मेडले रेस बाज़ दफ़ा शुरू हो जाती है मेडले रेस कहते हैं दो चार मिल के दौड़ते हैं एक ने एक डंडा एक मुकाम तक पहुंचाया वहां से दूसरे ने पकड़ा और फिर आगे और फिर बाद तीसरे की जरूरत पड़ती है तीसरा आगे ले जाता है होम्योपैथिक दवाओं में भी बसाओकात मेडले रेस करनी पड़ती है एक्नाइट ने इब्तदाई काम दिखा दिया और कुछ हफ्ते के बाद असर छोड़ दिया फिर उससे अगली कौन-कौन सी इमकानि दवाएं हैं जिनको देखना होगा उनमें सल्फर एक नुमाया दवा है जिसको एकोनाइट का मुजमिन कहा जाता है हाँ जी फरमाइए फिजूल आते नुमायात के दिमाग के लिए असर करती है है नुमाय बाद फेसोटर से बात मरीज के हैं उनको अगर बाद का एडजस्टमेंट करते हो तो ऐसा होता है कि

अगर ताज़ा सदमा जो आर्जी ख़तरा पैदा करता है वो लंबा ना चले और खतरात आर्जी ही रहें या मरीज़ मर जाए या शफा पा जाए तो ये एकोनाइट का दायरा कार है लेकिन अगर उसके बाद बात लंबी हो जाए तो फिर और दवाएं हैं जिनका चीखों से ताल्लुक है जिनका इससे मसलन एक ही पट्टी में भी भीबन एबिस है जिसका इससे अपलैक्ट्रिक की चीजों से ताल्लुक है